गैस कल थी करवा चौथ, इसलिए हमारे उस्ताद जी आज हो गया लेट। हमारा काउंटर पूरा खाली है आज, देखो ऐसे ये पूरा खाली है काउंटर हमारा। और ये हमारा नाश्ता अभी रेडी है, आज बिल्कुल लेट है। आज 9 बजे के नाश्ता बनाते बनाते हमारे उस्ताद जी परेशान हैं। और अब पूरा खाली काउंटर हो गया पूरा। गाइस देखो कुछ दिखा रहे हैं, वैसे 2 पीस दिखा रहे हैं वैसे बर्फ़ी के। वैसे अब उस्ताद जी परेशान हो गए, हमारे जीजा भी परेशान हैं। देखो खा ले, कोई माल नहीं है भैया। ले भैया गाइस, लाइक करो, फॉलो करें, अगली वीडियो आती रहेगी गाइस, ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखें।